नमस्कार दोस्तों, द 2 नवंबर को हुआ है हिमाचल प्रदेश क्लर्क राइटिंग एग्जामिनेशन। इस परीक्षा में कुल 4 प्रश्न पूछे गए हैं। पहला प्रश्न था राइट एन एसे इन इंग्लिश, यानी कि आपको अंग्रेजी में एक निबंध लिखना था। दूसरा प्रश्न था राइट ऑन एनी वन टॉपिक इन हिंदी इन अबाउट 500 वर्ड्स, यानी कि किसी एक विषय पर लगभग 500 शब्दों में हिंदी में लिखना था। ये रहे वे टॉपिक्स जो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसके बाद तीसरा प्रश्न था ट्रांसलेट फ्रॉम इंग्लिश टू हिंदी, और ये पैराग्राफ हमने खुद हिंदी में ट्रांसलेट किया है, जो कुछ इस तरह से होगा। किसी महान पुस्तक की असली परीक्षा यह है कि क्या हम उसे केवल एक बार पढ़ना चाहते हैं या बार बार पढ़ना चाहते हैं। वास्तव में कोई भी सचमुच महान पुस्तक हम दूसरी बार पहली बार से भी अधिक उत्साह के साथ पढ़ना चाहते हैं, और हर बार जब हम उसे दोबारा पढ़ते हैं तो उसमें हमें नए अर्थ और नई सुंदरताएं मिलती हैं। वह पुस्तक जिसे कोई शिक्षित और अच्छे स्वाद वाला व्यक्ति एक से अधिक बार पढ़ना नहीं चाहता, संभवतः बहुत मूल्यवान नहीं होती। लेकिन हम किसी एक व्यक्ति के निर्णय को अचूक नहीं मान सकते, और जो राय किसी पुस्तक को महान बनाती है वह अनेक लोगों की राय होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ तक कि सबसे महान आलोचक भी कभी कभी किसी पुस्तक की वास्तविक सुंदरता को नहीं पहचान पाते। संकोचपूर्वक मैंने कहा, मैं वास्तव में इस महान राष्ट्र निर्माताओं की सभा में उपस्थित होकर सम्मानित महसूस कर रहा हूँ। मैं तो केवल इतना जानता हूँ कि हमारे देश में एक रॉकेट प्रणाली कैसे बनाई जाए जो हमारे देश में ही निर्मित उपग्रह को 25,000 किलोमीटर प्रति घंटे की गति प्रदान करके अंतरिक्ष में स्थापित कर दे। कमरा जोरदार तालियों की गड़गड़ाहट से गूंज उठा। मैंने सदस्यों को धन्यवाद दिया कि उन्होंने हमें SLV-3 जैसे प्रोजेक्ट पर काम करने का अवसर दिया और हमारे देश की वैज्ञानिक शक्ति को प्रमाणित करने का मौका प्रदान किया। पूरा सभागार आनंद और गर्व की चमक से भर गया। और इसके बाद अगला प्रश्न था ट्रांसलेट फ्रॉम हिंदी टू इंग्लिश, जिसका सैंपल आंसर कुछ इस प्रकार होगा। टू सम एक्सटेंट व्हाट ही सेड इज करेक्ट बट नॉट एंटायरली। इफ यू लुक एट द अदर साइड ऑफ द मैटर, you will find that there is some truth in what I am saying as well. The court cannot give a judgment without hearing both parties. Well, the second thing is just think about how many people were standing there at that time. If there had been only 1 or 2, no one would have said anything, but there were more than 50 people there, and on top of that, there wasn't a single police officer in sight. I started trembling with fear. Suddenly, it felt as if a human shadow quietly moved towards the mere door. Although it was terrifying, somehow I gathered the courage to follow it. For a moment, I thought I was done for, but thank God I came out safe and sound. Had I not noticed it in time, it could have been fatal. But that incident from that night is still fresh in my mind, as if it all happened just yesterday. तो ये थे आज के टाइपिंग टेस्ट क्वेश्चंस, जिन्हें आप यहाँ देख सकते हैं। अगर आप भी हिमाचल प्रदेश क्लर्क एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो आप इन पैराग्राफ्स को खुद ट्राई करें और दोबारा चेक करें कि आपकी स्पीड और एक्यूरेसी कैसी है। धन्यवाद और ऑल द बेस्ट। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us